हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल कार्तिक निम्बावत में। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ 100% एक्यूरेट हियरिंग टेस्ट। तो लेट्स बिगिन। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, अपने हेडफोन पहन लीजिए और एक शांत कमरे में जाके बैठ जाइए और आवाज़ कर लीजिए फुल। और दोस्तों प्लीज़, जब आपको आपको एक तीखी सी आवाज़ सुनाई देगी और एकदम शांत होके बैठी, आपको एक तीखी सी आवाज़ सुनाई देगी, तब आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज कर देना है और तब आपको एचजेड में आपका रिजल्ट मिल जाएगा। तो देख लेते हैं दोस्तों आपका हियरिंग टेस्ट। Well done.